ओम शांति। आज मैं आपको बताऊंगी जो जिनको खराटे आते हैं ना उनका क्या इलाज है। खराटे की तो कोई दवाई नहीं, मोटापा के कारण भी आ जाते हैं। ये कईया के नाक में, ये जो नाक में मतलब एक मांस सा बड़ा है, क्या बोलो उसको, उसके कारण भी आते हैं। कई कारण उनके खराटे आन के, लेकिन खराटों का ना इलाज ऐसा आपका घर में ही है, उसकी दवाई कहीं बाहर जाने की जरूरत नहीं। आजमाया तरीका है। वैसे तो गाय का घी सोते समय नाक में डालो आप 2-2 बूंद। मान लो गाय का घी नहीं है, सरसों का तेल हो, कोकोनट ऑयल हो, सरसों का तेल भी आप डालोगे ना, उसमें ना थोड़ा झलझलाहट हो सरसों का तेल में, तो आप कोकोनट ऑयल डालो, आप रेगुलर डालो। इतने फायदे हैं। एक तो आपकी आँखें की रोशनी बढ़ेगी, खराटे नहीं आएंगे, बार बार आपको जुकाम नहीं होगा, सिर में दर्द नहीं होगा। बहुत फायदे हैं इसके। यूँ तरीका आप यूँ समझ लो, जिसका घर में आप खराटे आ रहे हैं उस आदमी के लिए तो है दिक्कत है, लेकिन घर के सारे आदमी के लिए एक बहुत बड़ी समस्या है, क्योंकि रात को जो खराटे आए हैं तो नींद नहीं आती दूसरे लोगों को। इसके लिए आप गाय का घी, सरसों का तेल या कोकोनट ऑयल, सरसों का तेल, कोकोनट गोड़ा का तेल कह लो, ये नेचुरल तेल हैं, ये डालो आप। वैसे भी एक तो मतलब जो खराटे हैं उसके लिए तो है ये रामबाण, रेगुलर डालो आप। रेगुलर डालोगे तो आपके 2 महीने में 3 महीने में खराटे बिल्कुल बंद हो जाएंगे। डालते रहो। वैसे भी डालो ये, इसके वैसे भी बहुत फायदे हैं। सिर में दर्द कैसा है और आँखों की रोशनी के लिए रामबाण है। और जैसे आपको जुकाम हो गया, जुकाम जब भी हुआ है, यूँ समझ लो हमारे शरीर में कुछ न कुछ एक्स्ट्रा बढ़ गया और उसको बाहर निकालने के लिए शरीर उसको नहीं रखना चाहता अंदर, उसको बाहर कफ है, जैसे कफ बढ़ गया, कफ जब बढ़ा है तो जुकाम हो, तो कफ को शरीर बाहर धकेल रहा। लेकिन हम क्या करते हैं कि हम उसकी दवाई ले लें और हमने हमारा मतलब भूख भी नहीं लगती, फिर भी हम कुछ न कुछ स्पाइसी खावा, ये बिल्कुल नहीं खाना चाहिए। अगर आपको जुकाम है ना तो आप ना गर्म पानी लो दिन में, और खाने में इसकी भूख इसमें बिल्कुल भी नहीं लगती, बार बार चाय भी नहीं पीनी, अपना गर्म पानी लो, उसमें थोड़ा सा नींबू निचोड़ लो, 2-3 बार तो आप यूँ लो। खाना बिल्कुल थोड़ा लो आप, और इसमें ना बिल्कुल चिकनाई नहीं होनी चाहिए खाने में। उबली हुई दाल ले ली, उसके साथ सूखी 1 आधी रोटी ले ली, उसके ऊपर घी नहीं होना चाहिए। कभी भी जुकाम को रोको मत। जैसे जुकाम हो गया ना, उसको हम कुछ न कुछ एंटीबायोटिक लेकर उसको हम रोकने की कोशिश करा। नाक से पानी आ रहा है, सिर में दर्द हो रहा है, नाक से पानी आ रहा है, बन रहा है तो आ रहा है, आप नाक में तेल डालो, गाय का घी डालो, तेल डालो, और आप लेट जाओ और गर्म पानी पीते रहो। आप लेट जाओ, 3-4 घंटे लेटे रहो, और हवा नहीं, मतलब पंखा अगर चल रहा तो नाक के ऊपर कपड़ा रखो, हवा नहीं जानी चाहिए नाकों में। बार बार चाय पीना, कॉफ़ी पीना, इसका कोई इलाज नहीं। गर्म पानी पियो, उसमें थोड़ा सा नींबू निचोड़ लो। नींबू अगर सूट नहीं कर रहा तो मत निचोड़ो। ये बता दी मैंने, खराटे की बता दी, जुकाम की बता दी। तीसरा बताऊंगी मैं, कोकोनट ऑयल या फिर गाय का घी। ये शाम को आँखों की रोशनी बढ़ाने के लिए, आँख आपकी सही है 6/6, तो आपकी आँख सही है रहेंगी। उनमें बार बार जैसे आँखों में खुजली हो रही है, टाइम से पहले चश्मे चढ़ रहे हैं, या फिर आँखों में कई बार क्या है कि यहाँ सफ़ेद मतलब वो लग जाए है, कुछ इस तरह का प्यास सा सफ़ेद इनमें पलकों में हो जाए। आप गाय का घी शाम को जैसे हाथ पे निकाला थोड़ा हर, ऐसे उंगली से यहाँ ये हमारी भौएं होती है इनके नीचे लगाओ, ऐसे हल्के हाथ से दोनों साइड लगाओ, और फिर इसको इन उंगलियों से ही, 2 उंगलियों से ऐसे बिल्कुल हल्के हाथ से मालिश करो। 1 मिनट, प्रेशर नहीं डालना है बिल्कुल भी। और उसी तेल से ना आप अपने तलविया में भी मालिश करो, सोते समय आप डेली करो। आपने 1 महीने में इसका रिजल्ट दिखाई दे देगा। इतनी बढ़िया क्रिया है, इतने बढ़िया रिजल्ट इसके आ रहे हैं। जो भी इसको कर रहे हैं, इसमें ना आपके घने फायदे आपने दिखाई देंगे। आँख देख लो, मेरी ना आँखों का चश्मा लग गया था, दूर का भी नज़दीक का भी।
दूर का चश्मा मेरा उतर गया और नज़दीक का चश्मा सिर्फ मैं कोई मशीन वगैरह काम करूं तो ज़रूरत पड़ा है। मैंने कोई ज़रूरत नहीं, मैं बिना चश्मे बाहर बैठ कर अखबार पढ़ लूँ। तो इसके ना बहुत फ़ायदे, आप इसको करना शुरू करो। आँखों के लिए मैं एक और बताऊंगी, सुबह उठकर जैसे ही आप मुँह धो हो तो मुंह में ना अच्छा सा पानी मतलब ले लो, ऐसे भर लो, जैसे आप टूटी से ले रहे हो या जग में डाल के ले रहे हो, मुंह में आप पानी भर लो और मुंह को फुला लो। और फिर न उस ठंडे पानी के मतलब जो नॉर्मल पानी है, टूटी का है या मटके का है, उसके आप ऐसे छिट्टे मारो। आँखों में मारने की बजाय आपने यहाँ मारो, यहाँ मस्तक पर मारो धीरे धीरे ऐसे। आँख में स्पेशल आँखें नहीं मारने आपने यहाँ मारने, तो आँखों में भी लगेंगे थोड़े बहुत। मारते रहो आप उसमें 1 मिनट 2 मिनट मारो, फिर प्रेशर से पानी छोड़ना। ये आपने डेली करना है, सुबह 1 बार कर लो बस। आँखों में बार बार जलन सी हो है, आँखों में खारिश हो है, बार बार मतलब यूँ रगड़ने यूँ जी करे, बस आँखें रगड़ लो, लाल आँख हो जाए हैं। इसके बहुत फायदे हैं। ये क्रिया आपने जरूर करनी। देसी बिल्कुल आजमाए हुए तरीके हैं, बगैर पैसे के हैं, बहुत फायदा होगा आपका। ओम शांति।